क्या बता रहे तुम्हें? हैं? क्या बता? देखो ऐसे दाई दाई तरफ से सांस ले। हेलो, कहाँ हो तुम? कब से लगा रहे हैं? हम भी लगवा ही रहे हैं। कौन बोल रहा है? भगवान बोल रहे हैं, भूल गए? अब राक्षस हो तुम, बस थोड़ा लंका लगाएंगे। कहाँ हो तुम? वाह बेटा, तुम मेरी लंका लगाओ, हम तुम्हारे लिए लखनऊ जाके आए। बहुत मुश्किल काम था, हो गया है। हो गया? मतलब तुम्हारी सरकारी नौकरी पक्की हो गई है। मेल वेल चेक कर दोगे नहीं? बंद करो ये सब, 6 लाख का इंतजाम करो, समझ रहे हो? रखो फोन। हेलो, क्या हुआ? सरकारी नौकरी लग गई है। हैं? अरे नौकरी लग गई पापा। मम्मी, सरकारी नौकरी